एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर जहाँ सूचना मिलूची आसंता 5 दिन पर्यंत कालबैशाखी जनित झड़ वर्षा हेबार संभावना रही एने आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दि जाएगी। आपण मैंने आम ये भिडियो टी नुआ कर देखुंटे भिडियो टी लाइक करंतु और चैनल टी सब्सक्राइब करदेबे। तो आपण मैंने भिडियो टी केउ जिल्लारू देखुंटे कमेंट माध्यम रे जणांतु। सूचना अनुसार तातीरु लागिबो ब्रेक आसंता 5 दिन पर्यंत कालबैशाखी वर्षा हेबार संभावना। आसंता 3 दिन जाए दिनर तापमात्रा परिवर्तन हबनी। उपकूल ओडिशा 34 रु 36 डिग्री मध्य रहिबो दिनर तापमात्रा। आभ्यंतरीण ओडिशा रे 37 रु 39 डिग्री रही पारे तापमात्रा। परवर्ती 3 रु 4 दिन जाए आहुरी कमिबो तापमात्रा। स्वाभाविक ठारू 3 रु 5 डिग्री कमिबो पारद। पश्चिम झड़ प्रभाव रे बढ़िबो वज्रपात जनित वर्षा। उत्तर आभ्यंतरीण ओडिशा को सतर्कता जारी कला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। बालेश्वर, भद्रक, केउंझर, मयूरभंज, सुंदरगढ़ और झारसुगुड़ा को येलो अलर्ट जारी। उपकूल ओडिशा जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, खोर्धा, कटक, नयगड़ा भी कालबैशाखी जनित वर्षा हेबार संभावना। 16, 17, 18 और 19 तारिख में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा। 22 तारिख में राज्य में बदलिबो पाग, बढ़िबो ग्रीष्म प्रभाव। मार्च 22 रु 28 जाए प्रबल ताती अनुभूत होब। उपकूल अपेक्षा आभ्यंतरीण ओडिशा स्थिति असंभाल होब। पश्चिम ओडिशा अधिकांश जिले में 40 डिग्री अतिक्रम करिबो तापमात्रा।